जय हिंद नमस्ते दोस्तों, दिस इज़ माई टीचर्स ऑफ टीचर्स जनार्दन सर जी एंड ही विल से समथिंग अबाउट टीचर्स डे। Rising the praise of the unknown teacher, the king of himself and the leader of mankind. उस शिक्षक की प्रशंसा के गीत गाता हूँ जो खुद अपने आप का सम्राट है, उसके ऊपर कोई बादशाह नहीं है और मानव जाति का नेता है। And so, I want to ask you, why we celebrate Teachers Day and what is Teachers Day? Teachers Day is celebrated on the birth of Dr. S. Radhakrishna, who was formerly a very good teacher, a university teacher, and later on he was elected the Vice President of India and later on the President of India. So, in the memory, in the birthday memory of Dr. Sarvepalli Radhakrishnan, the Teachers Day is celebrated. And this the amount collected from throughout India is kept in a fund, and some disabled teachers are helped with this fund. You say we celebrate the regard of the with regard the memory of Dr. Sarvepalli Radhakrishnan, but he said we celebrate teachers the old whole teachers regard. And especially say something about yourself. Our teachers are called the builders of nation. So our teachers must be regarded, must be respected by the students. Especially east or west, मतलब village teachers is the best. According to me, because village teachers are the basic basic backbone of the Indian education. Most of teachers are intelligent teachers. Belong to village, rural area. Just like Sarvepalli Radhakrishnan belong to the rural area, Tamil Nadu, South Tamil Nadu, and he was the second son of his parents, and he has also won his sons and five daughters. His son name was Sarvepalli Ram. What was his name? Sarvepalli Ram Gopal. I think not remember. He was also a class one officer. He was rewarded Bharat Ratna. And also England awarded him knighthood, Templeton Prize, many more prizes. He was awarded with so many prizes. And I want to say, there is no greater honor than teaching. Teaching is the very most honorable profession. Without teacher, we cannot exist life. We cannot think. Do any miracle, do any good thing. Do any good things. Teachers are the our real parents, according to me. Our parents only give us our life, but our teacher build our character, how to survive and how to respect people, how to become our life good. Thank you. Dr. Radhakrishnan एक बहुत गरीब परिवार के परिवार से थे और एक एक मैट्रिक पास करने के बाद वो किसी रिश्तेदारी में गए थे, तो अब वहाँ पर उनको किताब मिल गई दर्शन शास्त्र की फ्री में मिल गई। तो किताब मिलने की वजह से सोचा कि अब नई किताब खरीदने के लिए पैसे कहाँ से आएंगे, इसलिए उन्होंने फिलॉसफी को अपना विषय चुन लिया और उसी में करते रहे। और उसके बाद फिर उसके बाद धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते वो
दर्शन शास्त्र के महान विद्वान बन गए। तो दर्शन शास्त्र के महान विद्वान में और लड़कों को ज़्यादातर वो अपने डेरा पर ही बुला कर पढ़ाते थे। कॉलेज में उनका क्लास कम ही चलता था, लेकिन डेरा पर बुला करके और लड़कों को अपने हाथ से चाय बना कर पिलाते थे, कभी लड़के पिलाते थे और लड़के पढ़ रहे हैं। मैं चाहता हूँ, हमको भी सर ने अपने साथ में चाय पिलाया है, खिलाया है। हाँ। ऐसा बात नहीं है, पूछ लीजिए सर, अभी मैंने आया तो सर हमको बिस्कुट खिलाए हैं। मैंने हम लोग का जो रिलेशन है सर का, मतलब समझ लिए जो भी काम हो सर का हम करते हैं। हाँ। यहाँ तक मैं सर को भी नहलाता भी, उनका पैर भी दबाता हूँ। हाँ, तो बड़ी सेवा का काम बता, सेवा के बारे में सर से पूछ लीजिए, हमारे सेवा मतलब कितना है। बड़ी बड़ी सेवा की है। और मैं चाहता हूँ कि और भी सेवा करूँ, मगर मेरे पास टाइम ही नहीं होता। सर भी हमको बुलाते नहीं है, पहले तो बुला देते थे फोन करके, अब बुलाते नहीं है। तो हम पढ़ाई को देखते हुए मैं सोचता हूँ कि बुलाऊँगा तो पढ़ाई में डिस्टर्बेंस होगा, इसलिए पढ़ो और भगवान की कृपा तो आगे बढ़ो। मेरा पूरा पूरा आशीर्वाद है। और जो मेरे टीचर है, आप सोचते हैं कि इतना मेरे पास माइंड कैसे आया, तो यही मेरे टीचर है एक, जिनकी बदौलत में जितना इनकी सेवा कर किया हूँ उतना ही हमको नॉलेज हुआ है, जिसके बदौलत में कहीं भी पब्लिक मीटिंग में जो भी हमको स्टैंड अप स्पीच देना होता है या जो भी हमको एक्सप्लेन करना था, सब सर की बदौलत है। और ये सर मतलब कहा जाए तो मतलब क्या कहें, कुछ कह नहीं सकते, मतलब इतने इनके पास नॉलेज है कि जब ये हमारे जब ये नहीं रहेंगे तो समझ लीजिए मतलब एक डायमंड हम लोगों ने खो दिया है गोपालगंज से। इनके जैसा टीचर हम लोग कहीं कोई मिल भी नहीं सकता है। यहाँ तक कि बड़े बड़े प्रोफेसरों को भी मैं देखता हूँ एरर निकल जाता है, मैंने भी एरर किया है। जो टीचर है उनको मालूम है कि मैं सही बोला हूँ कि गलत। गोपालगंज में भी टीचर्स में पढ़ा, उनको भी एरर फाइंड कर देता हूँ। बुक में भी मैं एरर फाइंड करके दिखा देता हूँ इन्हीं के पढ़ाए हुआ, क्योंकि ये भी फाइंड करते हैं। और ये जब बताते थे तो एक सवाल को मैं 5 बार करके लाता था कि जब तक गलती नहीं निकल होता था तब तक मैं छोड़ता नहीं था। गलती भी जब तक मैं जितना बार बनाऊँ तितना बार गलती होता था, निश्चित ही बात नहीं है जो कभी गलती ना हुआ। और मतलब सर्वपल्ली राधाकृष्णन को ये कहानी है कि उन्होंने जब एग्जाम देने गए थे कि या पता नहीं कहीं, तो उन्होंने फर्श में भी खाना खाया, ये बात सही है सर? हाँ, फर्श पे, जैसे मैं मान लीजिए प्लेट उलट नहीं था, पहले कागज पे मतलब जो केरा का पत्ता था उस पर हम लोग खाना खाते थे। हम बहुत गरीब परिवार से थे और शिक्षक की बदौलत। अच्छा, मैं अभी सर बात पूछना चाहता हूँ, बताइए वो एक टीचर थे तो वो इंग्लैंड में पढ़ाने चले गए। हाँ, तो विजिटिंग प्रोफेसर होते हैं। हाँ, यूनिवर्सिटी को जाती है। हाँ, और दूसरे डिस्ट्रिक्टों को उसको विजिटिंग प्रोफेसर कहते हैं। हाँ, तो जाते थे, रशिया में भी जाते थे। हाँ, इंग्लैंड में भी जाते थे। हाँ, वहाँ जाकर क्लास लेते। हाँ, तो सर उनके लिए स्पेशल ट्रेन का इंतजाम हो जाता। हाँ, मिला तो ले आते थे ना पढ़ाने के बाद, फिर वापस भेज देते। हाँ, तो जब वो मतलब जब इंग्लैंड गए तो कितने साल तक पढ़ाई हुआ? उतने साल तक अपने देश में अगर वो पढ़ाते तो हमारा देश और भी कुछ डेवलप करता। हाँ, तो ये कि वहाँ पर डिमेरिट कहा जाए कि मेरिट कहा जाए? परमानेंट नहीं रहते थे। हाँ, जैसे कोई मेहमान आता है। हाँ, विजिटिंग प्रोफेसर आता है। हाँ, तो पढ़ाता है और कुछ दिन चला जाता है। हाँ, पढ़ा जाता है। जैसे एपीजे अब्दुल कलाम जी थे। हाँ, उन्होंने भी अमेरिका गया। हाँ, गए और वो सर गए और कुछ साल के बाद ही रिटर्न आ गए। हाँ, और अमेरिका वालों ने सोचा कि आप हमारे यहाँ रह जाइए, तो उनका मानना था कि देश में ही सेवा किया जा सकता है। बहुत सारे साइंटिस्ट ऐसे भी हुए। तो ठीक है, और कुछ बताना चाहिएगा? ठीक है, थैंक यू, देख लीजिए। हाँ, ठीक है, थैंक यू, हैव अ नाइस डे।